बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुमरा टेक्निकल टीवी देखने वाले तमाम नाज़रीन को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह आपकी दुआ से अल्लाह पाक करम से मैं भी ठीक हूँ। फ्रेंड, आज की वीडियो में हम आपके साथ एक ऐसे फॉल्ट के बारे में डिस्कस करेंगे कि फ्रिज की गैस भी ठीक है, फ्रिज का कंप्रेसर भी रनिंग पोजीशन में है, उसके एम्पेयर भी ठीक ले रहा है और हमारी जो इलेक्ट्रिसिटी के वोल्टेज हैं वो भी ठीक आ रहे हैं। तो अक्सर औक़ात क्या होता है कि हम कंप्लेन के ऊपर जाते हैं तो हम ये सारी चीज़ें चेक करने के बाद हमें फ़ॉल्ट जो है वो ट्रेस करना पड़ता है, जो भी हो। तो सारे टेक्नीशियन ऐसे ही करते हैं कि हर चीज़ चेक करने के बाद उनको इस चीज़ का इल्म होता है कि इसमें फ़लाँ फ़ॉल्ट हो गया है। तो कुछ फ़ॉल्ट ऐसे ही होते हैं जो कि तजर्बे के हिसाब से देखते ही पता चल जाते हैं कि इसमें ये मसला हो गया है। तो मेरे साथ भी ऐसा ही होता है, ये काफ़ी दफ़ा हो चुका है। तो आता रहता है अक्सर फ़ॉल्ट, तो मैंने समझा कि आपके लिए वीडियो बनाई जाए। जैसे ही मैं फ्रिज के पास आया तो मुझे आते ही इसका पता चल गया। तो ये थोड़ा-सा आप इसका साउंड सुने कंप्रेसर का, आपको इसका पता चल जाएगा कि कूलिंग इसकी क्यों नहीं हो रही। तो मैंने इसको आकर ऑन किया फ्रिज को ऑन करते ही इसको चलाया, चलाने के बाद इसके एम्पेयर वगैरह चेक किए हर चीज़। तो जैसे ही मैंने इसका बटन ऑन किया तो मुझे इसकी आवाज़ से ही पता चल गया कि फ्रिज का जो पंप है उसका प्रेशर जो है वो ख़त्म हो गया है। इसका पंप जो है वो प्रेशर नहीं बना रहा, इस वजह से गैस जो है सर्कुलेशन नहीं कर रही और इसकी कूलिंग नहीं हो रही। तो एक तरीका इसके तजर्बे के हिसाब से पता चल जाता है, दूसरा हम गेज वगैरह लगाकर उसके हेड प्रेशर से हमें पता चल जाता है। तो दोनों ही सूरतों में आप चेक कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। अल्लाह हाफ़िज़।